अस्सलाम वालेकुम। ये गाड़ी है होंडा की पायलट लेफ़्ट हैंड। तो इसका मसला ये आ रहा है, कस्टमर कह रहा है गाड़ी फुल चार्ज करा के बैटरी को 3-4 किलोमीटर चलती है, उसके बाद गाड़ी बंद हो जाती है। तो हमने इसको चेक किया है तो इसका जनरेटर ख़राब है। ये जनरेटर चेक कर रहे हो, 10 वोल्ट निकाल रहा है। तो अब इसको खोलते हैं जनरेटर और फिर चेक करते हैं क्या मसला है। ये है पायलट गाड़ी, होंडा की पायलट गाड़ी है। ये गाड़ी भी लेफ़्ट हैंड है, राइट हैंड नहीं है हमारी। ये देख रहे जनरेटर खोल लिया इसका। जनरेटर बड़ा मुश्किल इसका लगा हुआ था नीचे, जनरेटर निकाल लिया। अब इसको चेक करते क्या मसला है। खोल लिया हमने। ये कार्बन उतारे, कार्बन तो पूरे थे मगर इसका जो रूटर है ना, ये नीचे से इसका रूटर, ये देखो नीचे वाला बिल्कुल ख़त्म हो गया होगा। अब इसको बाहर निकालते हैं जनरेटर को, ये बोल्ट खोल के, तो फिर ये रूटर बाहर निकालेंगे। जनरेटर का रूटर डाल दिया, ये पुराना रूटर ही है। ये रूटर की हालत देखो, ऊपर वाला ठीक है और ये नीचे वाला ये ख़त्म हो गया था। ये रूटर लाए, रूटर डाल के अब फिट करते हैं इसको गाड़ी के अंदर। बाइक तो चला के चेक कर लिया, ओके। अब गाड़ी के अंदर भी फिट करते हैं। जनरेटर फिट कर दिया मुकम्मल। बैटरी इसकी अपने वाली तो डाउन है, अब दूसरी रख के स्टार्ट करते हैं। ये बैटरी रख, मार्शल गाड़ी स्टार्ट है। जनरेटर मीटर लगा। पहले ये बैटरी की तार तारते थे तब भी गाड़ी बंद हो जाती थी। ये बैटरी की तार तारी, गाड़ी स्टार्ट है। इसकी अपनी बैटरी रख, गाड़ी हमारी स्टार्ट है। इसका मतलब जनरेटर हमारा काम कर रहा है। पहले बैटरी फुल चार्ज करके 10 किलोमीटर गाड़ी भी नहीं चलती थी, गाड़ी बंद हो जाती थी। लगा मेरा काम कर रहा है। ये धुआं नीचे, ये बोतल लगी थी ना, इसकी वजह से कूलेंट की सड़ रहा है सलेंसर के ऊपर, इस वजह से आ रहा है। ये अल्हम्दुलिल्लाह गाड़ी क्लियर है।